हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल। और फिर से आपका दोस्त साहब आपके साथ है। हम लोग पहुंच चुके हैं नवादा के एक तारा में, जहां पर काकोलत जलप्रपात पूरी तरह से बदल चुका है। एक नए रूप में आपको ये देखने को मिलेगा। जैसे ही आप काकोलत के गेट पर आते हैं तो यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत कॉटेजेस देखने को मिल जाते हैं। अंदर में बहुत ही खूबसूरत सा प्लेस है। यहाँ पे काकोलत जलप्रपात देखने में आपको एक अलग ही आनंद आएगा। खूबसूरत जंगलों के बीच में बसे इस वाटरफॉल में क्या क्या कुछ बदला है वो सारा कुछ आपको दिखाते हैं। आपके बच्चों के लिए स्पेशली चिल्ड्रन पार्क और बैठने के लिए बहुत ही खूबसूरत जगह बनाए गए हैं। आज 3 अगस्त को इसका उद्घाटन हो चुका है, पब्लिक के लिए ओपन हो चुका है। तकरीबन 2 साल से ये वाटरफॉल बंद था। पर आगे आपको ये सारी चीजें मिल जाती है। एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक, टिकट काउंटर, टूरिस्ट इन्फॉर्मेशन सेंटर और क्लॉक रूम। फिलहाल टिकट